तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों आज की इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में देखिए अपने ट्रैक्टर का स्टीयरिंग सिस्टम बनाएंगे। बहुत ज़्यादा इजी तरीके से बनाया, इसको आप भी बहुत ज़्यादा आसानी से बना सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट और चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। चलिए दोस्तों इसकी मेकिंग स्टार्ट करते हैं।